तो गाइस वेलकम है आपका नए तरीके से कैश व्लॉग्स में। तो ये जो सारी बच्चा पार्टी मेरे साथ खड़ी हुई है, ये मुझसे ले रहे हैं गाड़ी की ट्रीट। आप लोग जानते हैं हमने लास्ट व्लॉग में गाड़ी ली थी, तो आज जो है इनको मैं लेके जा रहा हूँ बाज़ार में। हम मुख्तलिफ जगह पे जाएंगे, इनको कुछ खिलाएंगे पिलाएंगे, तो इनकी ये ट्रीट है। ये साथ मेरे मौजूद है सारे बच्चे। आज चलते हैं, इनका मैं तारुफ करवाता हूँ आपसे कि क्या नाम है आपका? आपका नाम क्या है? अहमद अजलान। आपका नाम? आपका नाम? मिसलियायत। और ये जो फिर रहा है ना, ये टिंडा सा, इधर आ, चलते हैं। इसका नाम है मोहम्मद साले। तो ये भी हमारे साथ मौजूद है, ठीक है। गाड़ी हमारी माशाल्लाह यही खड़ी हुई है। तो गाइस अभी चलते हैं इंशाल्लाह। चलो अभी बैठो, चलते हैं, ठीक है गाइस। तो चलते हैं इंशाल्लाह, इनको लेके गाड़ी में बच्चे बैठ रहे हैं, तो इंशाल्लाह चलते हैं बाज़ार में। चल के इनको जो है ना कुछ खिलाते हैं पिलाते हैं, इनकी ट्रीट करते हैं। तो छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं, इन खुशियों को एंजॉय करना चाहिए। इनकी मुद्दत जो है वो बहुत कम होती है, तो छोटी छोटी खुशियों को जितना लंबा आप कर सकते हैं ज़रूर करें। लें जी, सारी बच्चा पार्टी जो है वो आ चुकी है। सामने ये दो बैठे हुए हैं, पीछे जो है ये दो बैठी हुई हैं माशाल्लाह से। तो अभी हम चल रहे हैं इंशाल्लाह बाज़ार। गाड़ी हमारी रेडी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये गाड़ी स्टार्ट हो गई है। तो गाइस चलते सीधा बाजार, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से चल पड़े हैं, अल्लाह खैर करे। गाड़ी हमारी जो है वो चल पड़ी है। तो बच्चा पार्टी मेरे साथ है। बच्चा पार्टी की आज ईद होने वाली है और बच्चा पार्टी जो है आज इंजॉय करेगी। तो मिलते हैं सीधा हम अब बाजार, ठीक है। ड्राइविंग करनी है, ज़रा मुश्किल हो जाएगा। तो ये गाइस हम पहुंच चुके हैं किंग पिज़्ज़ा पे, और मेरी जो बच्चा पार्टी है ये सारी जो है रेडी है। साले, ये साले भी जो है ना रेस्ट कर रहा है भाई, आराम कर रहा है। तो हम पहुंच चुके हैं यहाँ पे। अभी चलते हैं हम अंदर, और अंदर चल के जो है ना ऑर्डर देते हैं, ठीक है। अभी चलते हैं सीधा अंदर, आपको अंदर का माहौल दिखाते हैं और बच्चा पार्टी को एंजॉय करवाते हैं। चलो चलो अंदर चलो। चलो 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 अभी आ जाओ, आगे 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 आगे। इधर बैठ जाओ, बैठ जाओ, यहाँ पे बैठ जाओ। जी गाइस हम यहाँ पे आ चुके हैं, अभी ऑर्डर करते हैं। बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ, यहाँ बैठ जाओ। हाँ भाई क्या मसला है? जी गाइस हमारे पास जो है ये मेन्यू आ चुका है, और हम इसको जो है ना पिज़्ज़ा ऑर्डर करने लगे हैं। 2 मीडियम पिज़्ज़ा जो है ना हम ऑर्डर करते हैं, क्योंकि बच्चे हैं ज़्यादा खाएंगे नहीं, तो 2 मीडियम पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हैं, साथ में कोल्ड ड्रिंक करते हैं। और भी इनको कुछ खिलाना होगा तो पिज़्ज़ा खिलाने के बाद इंशाल्लाह फिर देखेंगे। ले जी, इसको खेलने की जगह मिल गई है। ओए साले, इसके लिए भाई ये नई दुनिया है, और जहाँ दिल करता चला जा रहा है, पकड़ा नहीं जा रहा मुझसे। 2 दफ़ा मैंने इसको पकड़ के बिठाया, फिर इधर उधर फिर उधर उधर, एक जगह बैठता नहीं है भाई। लोग यही वक्त होता है ना, वो क्या कहते हैं ना कि एंजॉय करने वाला, ना किसी चीज़ की फ़िक्र है ना किसी चीज़ की टेंशन है, हैं? लें जी, और लो, यहाँ पे लड़ाइयाँ भी ले रहा है भाई ये। दोस्तों हमारे पिज़्ज़े आ चुके हैं माशाल्लाह से दोनों, और हमारी जो जनता है ये बड़ी बेताब है, ठीक है। इनको भी मैं डाल के देता हूँ सबको। तो पिज़्ज़े माशाल्लाह आ चुके हैं, अभी पिज़्ज़े इंशाल्लाह इनको देते हैं। 1 मिनट बेटा, 1 मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी एक पिज़्ज़ा ये सबको बारी बारी डाल के देते हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। एक हाथ से नहीं डाल रहा भाई। ओके जी, ये बिस्मिल्लाह। ये अहमद का आ गया, ये हुसैन का आ गया, ये जी ये शहरान का आ गया, और ये आ गया आयत का। एक विशाल, मैंने क्या कहा? ये आ गया हमारा। गाइस पिज़्ज़ा मैंने दे दिया, अब इनको स्टार्ट करते हैं। लें जी, क्वेश्चन जारी हैं।
माशाल्लाह जी। इधर भी सरकार लगी हुई है। हाँ ये पिज़्ज़ा मज़ेदार है। हाँ हाँ जी, हाँ हाँ जी, पिज़्ज़ा खाना है। ओके हाँ भाई, पिज़्ज़ा कैसा था? अच्छा था। ओके ओके गाइस, पिज़्ज़ा इन्होंने खा लिया है और ये जो है ना यहाँ पे है, इसने हमें बहुत तंग किया है। तो अभी हम यहाँ से चलते हैं और चल के इनको मैं ऑफिस दिखाता हूँ और उसके बाद देखते हैं क्या कर रहे हैं। दोस्तों इन बच्चों को जो है ना अब सूप पिला रहे हैं। इन सब ने डिसाइड किया कि हम सूप पियेंगे। मैंने पूछा इनसे आइसक्रीम, जूस या सूप, तो सब ने जो है मिलके कहा है कि हमने सूप पीना है। तो हम यहाँ पे रुके हुए हैं कि यहाँ पे हमारे पास यही की दुकान है हमारे शहर में, सिटी में, हमारे छोटे शहर में सिर्फ एक सूप वाली दुकान है। तो वहाँ से इनको सूप पिला रहे हैं और फिर उसके बाद चलेंगे ऑफिस, इनको ऑफिस दिखाएंगे और उसके बाद फिर घर चलेंगे इंशाल्लाह। हाँ भाई कैसा है सूप? मजेदार है भाई। हाँ भाई अच्छा है। अच्छा है। हाँ भाई अच्छा है। ले जी, सूप की रिपोर्ट तो बहुत अच्छी है। इस छोटी दुनिया ने ना हमारे नाक में दम किया हुआ है, तो इस वजह से जो है ना अब हम इशाल और मैं जो है ना अभी सूप नहीं पी रहे। पहले ये लोग पी लेंगे पीछे जो बैठे हुए हैं, फिर उसके बाद इस छोटी दुनिया को जो है ना हम भेज देंगे पीछे, ये पीछे चला जाएगा, फिर हम सूप पियेंगे और उसके बाद इनको ऑफिस दिखाएंगे, ऑफिस क्लोज करेंगे और उसके बाद घर चलेंगे इंशाल्लाह। ले जी हम आ गए ऑफिस और इनको अभी ऑफिस दिखाने ले आए हैं। वहाँ से आ गए तो जो है चलते ऑफिस। आ जाओ। नहीं जी, सारी ये जो है ना हमारे ऑफिस के विजिटर हैं, ये विजिट करने आए हुए हैं जी। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ जी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाँ जी इधर भी है ऑफिस, आ जाओ इधर भी देख लो, इधर भी है। ये नहीं कैसा है? ठीक है। अच्छा है। कैसा है ऑफिस? अच्छा है। हाँ हाँ ले जी। गाइस देख रहे हैं, बात यह है कि बच्चों की जो है ना खुशियाँ छोटी छोटी होती है, इनका ख्याल रखना चाहिए। कहीं इनको घुमाने ले जाए, कहीं फिराने ले जाए, कुछ खिला ले तो ये बड़े खुश हो जाते हैं। इनकी खुशियाँ छोटी छोटी हैं और बहुत सस्ती हैं, ठीक है, बस ख्याल रखना चाहिए। मैं भी ख्याल रखता हूँ, आप लोग भी ख्याल करें। ये ले जी, उसने आगे एक सफाई वाला ढूंढ लिया है और ये जो है ना इसका काम शुरू हो गया है। और भाई बस कर, सफाई की ज़रूरत नहीं है, नहीं है सफाई की ज़रूरत बेटा। ले जी। तो गाइस माशाल्लाह से आज का दिन हमारा बहुत अच्छा जा रहा है, बहुत खुश जा रहा है। और ये ले हमारे 3 जो है कंप्यूटर ऑपरेटर भी बैठ गए हैं माशाल्लाह जी माशाल्लाह। क्या बात है जी, क्या बात है? ये कैसे चलाना है? ये कैसे चलाना है? आपसे नहीं चलेगा बेटा, आपको मैं सिखाऊंगा। अच्छा। लो जी, आप क्या कर रहे हो? झूले खा रहे हो? ले जी, इसका हाल देखें। हाँ भाई बस बस बस, आराम से आराम से आराम से। गिर गया यार, ये बड़ा ना बड़ा शैतान है, बड़ा शैतान है, इसको जरा भी आराम नहीं। इधर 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 चलो, इधर चलो, इधर चलो, उधर जाना। ये गाइस इनको ऑफिस दिखाता हूँ और उसके बाद फिर चलते हैं इंशाल्लाह हम सीधा यहाँ से घर। लीजिए गाइस हम आ गए घर वापस, गाड़ी हमने पार्क कर दी। हमारी जो छोटी दुनिया है साले वो सो चुका है। ये 4 मौजूद है, इनसे पूछते हैं। हाँ भाई आज का दिन कैसा रहा? बहुत अच्छा। मजा आया? कितना मजा आया? ओके तो गाइस ओके गाइस, इस तरह है कि छोटी छोटी खुशियाँ जो हैं वो आपस में बांटनी चाहिए। तो हमारी गाड़ी की खुशी थी, इन्होंने मुझे ट्रीट का कहा तो मैंने सब बच्चों को ट्रीट दी। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखें, इस तरह अपने बच्चों का भी ख्याल रखें। हंसते रहें, आबाद रहें, खुश रहें। अल्लाह हाफिज़।